हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी का स्वागत है मुकेश ब्लॉग्स में। हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे अच्छे और स्वस्थ और मस्त होंगे। तो हम अभी है अपने मायके में। छत अभी शाम का समय है, आज शुक्रवार है। गेहूँ पे पसारा हुआ है पूरा छत। हाँ, तो ये वाला सूख गया है, 2 दिन पहले पसारे थे धो के। वो वाला भी नहीं सूखा है। वो वाला मेरा नहीं है, हमारी चाची का है। हाँ, तो बाबू अभी नहीं है, नीचे में होगा। धूप है, तभी इसको उठा लेते हैं। क्या कि माँ का तबीयत खराब है, इसीलिए। देखिए भैया, मेरा चारों तरफ हरा भरा है। अच्छा है फ्रेंड, बाबू अभी नीचे में होगा। ऐसे उसका तबीयत ठीक नहीं है, बहुत ज़ोर से खांसी होता है, इसलिए बोले नीचे में रहो। क्या कि हवा चल रही। अब मौसम थोड़ा ठंडा ठंडा हवा बढ़ रही। होठ भी सूख गया, देखिए सुबह से धूप में। हाथ भी देखिए कैसा हो गया। जाएंगे नीचे आज, ऐसे आज मार्केट जाएंगे। माँ का दवा घंटे घंटे पर है, इसीलिए ना जा पाए अकेले। जाएंगे तो मार्केट से सब कुछ लेकर आए, क्योंकि जल्दी जल्दी ससुराल में सब कुछ छूट गया, नहीं लेके आए थे। मेरे गांव में मार्केट नहीं है। मार्केट है छोटा मोटा दुकान, लेकिन गांव वाला दुकान पे नहीं मिलता है। देखिए आवाज़ है, बाहर कपड़े सब सारे गिर गए।